just for 1 second. This is so cute. आइस के पहाड़ लगे हुए हैं. Somebody was asking me this morning. See, और जो आइस का पहाड़ लगे हुए हैं उसके साथ से प्यारी प्यारी डेकोरेशन होती है, वो अच्छी लगती है. So now, I hope they don't mind, right? What happens after the snow? All the snow just gets so dirty. प्यारा है. Santa Claus है. So cute. देखा? Nice. On any kid. Oh, it's the cutest little Christmas tree ever. See that? So cute. Oh, nice, huh? Love it. इतनी स्नो जो है ना ऐसे हो जाती है. ये होता है आफ्टर मैथ स्नो का, जो नीचे गिर जाती है हैवी होके. Once it's down on the ground, that's all you see. So when it's coming down fresh, that's the best time to make the videos. यहाँ से हम स्लिप भी हो सकते हैं, और जो हमारी सड़क है वो भी स्लिपरी है. आप देखें इस वक्त हर तरफ आइस के ढेर हैं, ढेर और ढेर है. ठीक है, तो इसके ऊपर पाँव रखना जो होता है, या तो भी वेरी केयरफुल. वन रॉन्ग मूव और आप धड़म से नीचे होंगे और चोट लग जाएगी. ये डेंजरस है. ठीक है, वो जो मैं ब्लैक आई बोल रही थी, या पता नहीं इसको ब्लैक आई, आई डोंट नो इफ दे कॉल ब्लैक आई और नॉट, बट दैट्स द most dangerous part, because when you're walking and there's water and you don't see it, or there's ice, because this ice is going to freeze overnight, and once it freezes over and somebody steps on it, तो बहुत dangerous हो सकता है. तो ये वो आफ्टर मैथ होता है स्नो स्टॉर्म के बाद का. है, क्यूट है, छोटी सी डेकोरेशन है. और दिस इज जस्ट माय नेबरहुड, यू नो, क्यूट लिटिल डेकोरेशंस. इट्स सो क्यूट राइट हियर. ये देखिए, ये आई डोंट नो, मैं इसको पीछे कर सकती हूँ, आगे कर सकती हूँ. ओके. ये छोटा सा ये ट्री है जिसने आइस का टोपा पहना हुआ है. हाउ प्रेटी इज दैट, राइट? क्यूट. सो कुछ एरियाज में अभी स्नो जो है वो ट्रीज के ऊपर बैठी हुई है, नीचे नहीं गिरी. टोपी पहनी हुई है, दैट्स, इसने भी टोपी पहनी हुई है आइस की. और वो सामने डेकोरेशन नज़र आ रही है. Here I was showing you the beauty of this when the snow comes down, how beautiful it looks. Today I'm showing you the aftermath, what happens when they start cleaning up.
करना शुरू करते हैं, साइड पे फेंकते हैं, गाड़ियाँ निकालते हैं, तो उसके बाद क्या हशर होता है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। गार्बेज कई दिनों तक दबी रहेगी उसके अंदर, अगर ज़्यादा पड़ जाए तो फिर गाड़ियाँ भी दबी रहती हैं और स्लिपरी हो जाता है। स्लिपरी भी आपको मैंने दिखाया, डेंजर भी दिखाया और खूबसूरती भी दिखाई, तो आज मैं ये कर रही हूँ। Especially when we are walking and it's dark and you don't know where you are going, so you have to be careful. See how I'm checking and I'm trying to walk very carefully so I don't step on something I can't see. This is slippery, so I will take the side and I will go on the side where there's more crunch than slippery, so that's how it goes. See, the piles are right there. And this is the slippery part. आपको नज़र नहीं आता, you think it's nice and clear, but then you come upon something that's very slippery. ये भी देखना इन्होंने स्ट्रीट लगाया हुआ है, खूबसूरत लग रहा है। So we keep walking, मैं दिखाती हूँ। ये देखें, ये बहुत डेंजरस है क्योंकि ये अब हार्ड हो चुकी है। इस सॉफ्ट आइस नहीं है, क्रंची आइस नहीं है, ये हार्ड है, तो इसके ऊपर चलना जो होता है वो थोड़ा सा ट्रिकी होता है। तो ये सब कुछ जिन मुल्कों में स्नो आती है और जब स्नो चली जाती है, देखिए दुकान के सामने क्लियर है, और उसके बाद फिर जहाँ से क्लियर नहीं है वहाँ से फिर वो शुरू हो जाता है पैच, जो डेंजरस होता है चलने के लिए। तो इसलिए आपको दिखा रही हूँ कि एक तरफ बहुत प्यारा लगता है स्नो और दूसरी साइड जो स्नो की है वो ये है। हम वापस जा रहे हैं घर की तरफ, और ये वाली स्नो बेटर है बिकॉज ये देखें काफ़ी सारी जो है वो अनटच्ड है अभी तक, यहाँ वाली सारी, और वो क्लीन भी है, और उसके ऊपर चलना जो है इट्स वेरी इजी टू वॉक ऑन इट बिकॉज इट्स नॉट स्लिपरी एंड इट्स नॉट टर्न इनटू आइस लाइक द अदर, सो इट्स बेटर टू वॉक ऑन दैट। ये वाली जो आइस है ये क्रंची है, जब इसके ऊपर हम चलेंगे तो आपको क्रंच की आवाज़ आएगी क्योंकि साल्ट ने इसको हार्ड और क्रंची कर दिया। ये स्टोव के सामने ये देखिए ये लॉन्ड्रोमेट है, ये लॉन्ड्रोमेट के सामने मैंने सफाई की हुई है साल्ट डाल के, तो जब हम उसके ऊपर चलते हैं when we walk on it you hear the crunching sound, that's because of the salt, वो हार्ड हो गई है और उसमें पानी जो है वो जम गया है और कुछ नहीं जमा, तो it makes a very very crunchy sound। ये सारा जो है एरिया इसमें सॉल्ट डला हुआ है, तो ये जो क्रंच की आवाज़ आपको आ रही है ये उस तरह की आइस है। देखिए आज मैंने आपको कितनी तरह की आइस के बारे में बताया, जो स्लिपरी भी होती है, क्रंची भी होती है, लेकिन आई रादर वॉक इन ए क्रंची देन समवेयर आई कैन स्लिप। और एक ये होती है जहाँ पे किसी ने पाँव रखा हुआ है, हम जहाँ किसी ने पाँव रखा हुआ है उसके अंदर पाँव रख के हम चलते हैं, तो इस तरह सेफ होता है। इस पर ये मोस्ट डेंजरस पार्ट होता है, wherever the sidewalk finishes and the road starts, that's the most dangerous part. So मैं साइड से होके जाऊँगी, आपने देखा कि वहाँ पे पानी है और आइस है, तो मैं साइड से होके जहाँ पे सुराख बने हुए हैं उनके अंदर पाँव रखूँगी, तो वहाँ से मैं आगे जाऊँगी। देखिए मेरा टांग अंदर कहाँ तक गई है, आपने देखा, तो ये होता है। और फिर सड़क पे आ जाते हैं, that's the most dangerous part। No, come on। आ रही हैं, आ रही हैं, मैंने देखा था बेटा, देखा था बेटा, देखा था। और फिर हम रोड की साइड से चलेंगे जहाँ पे आइसक्रीम है, और साइड वॉक जो कुछ है वहाँ पे हम नहीं चल सकते, तो हर तो वॉक हो गया, तो कोशिश करते हैं कि कारों से बच के रोड की साइड पे जो है वो हम चलें। और फिर यहाँ पे जो गंद है आप देखें उसके अंदर मेरे पाँव जा रहे हैं। आज मैंने आपको ये भी करके दिखा दिया। That was another thing I wanted to show you guys, all the aftermath of a snowstorm। अब ये जो प्यारी प्यारी स्नो थी, the beautiful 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 snow is turned into a yucky mess and slippery and crunchy
and watery and slushy. The life goes on, so we are just walking on it. हम किधर को जा रहे हैं अब? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है? Yeah, कोई बात नहीं, लाइफ फिर आ जाएगी. So this is something you don't see. Something you don't see. People telling you in the news. Then what happens? Your Nala hai, water goes down from there. There's water here. It's slushy. It's dark. It's yucky. So that's what it is. We have to walk on it. So we are going to walk on it. में पानी है. अगर मुझे नज़र नहीं आएगा और ये ओवरनाइट फ्रीज हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होता है. Go ahead. Go ahead. No, go. Oh, thank you. Oh, slush. Good. Okay. Going this way. Okay. मैं आपको फिर से दिखाती हूँ. ये वो पानी है. This is something that's going to freeze overnight. And this is going to be so dangerous for people, and it's going to be dangerous for people who are walking. So that water is going to freeze overnight. तो जनाब, कल मैंने आपको दिखाई थी स्नो की खूबसूरती, कितनी प्यारी लगती है, बहुत खूबसूरत होती है. और आज मैंने आपको दिखाया है कि जब स्नो स्टॉर्म ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद हमें किस मुसीबत के साथ डील करना पड़ता है. तो ये वो है. दोनों रुख अब आपने देख लिए. हम पूरे चक्कर लगाए हैं ब्लॉक के 2-3, और वॉक भी हो गई है, एक्सरसाइज भी हो गई है, और हम घर जा रहे हैं. और जब ऐसा डार्क होता है तो इस डार्क के अंदर आप देखें कि हमें नज़र नहीं आता, तो फिर मैं क्रंची के ऊपर वॉक कर रही हूँ ताकि कम से कम वो क्रंच होकर पाँव के नीचे टूटेगा तो स्लिप नहीं होंगे. ओके गाइस, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको स्नो का ये दूसरा कैसा लगा. Please let me know down below in the comments that how do you like the other side of the snow. Yesterday I showed you the beauty, and today I'm showing you the aftermath. So I will see you guys tomorrow in the live stream, and thank you for watching. So let's see how this goes. Honest comments please. I would like to know what you think about it. See you guys later. See you in the morning.